हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि सब बढ़िया होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूं। तो एक खूबसूरत सी मॉर्निंग की शुरुआत हो चुकी है और मैंने ब्लॉग की स्टार्टिंग भी कर दी है। तो आज है पूरे सुबह से मतलब ना बारिश ही हो रही है और मैं यहाँ पे फिलहाल रुक चुकी हूँ क्योंकि हल्की बारिश की बूंदें आ रही हैं और मैं रेनकोट पहन लूँगी। और आप मेरे पीछे साइड देखिए, बिल्कुल पहाड़ों का ऐसा नज़ारा हो रहा है, नीचे बिल्कुल फॉगी फॉग हो रहा है। और मैं अभी फ़िलहाल जा रही हूँ ऑफिस के लिए और आज मैंने सुबह से ही ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ पे थोड़ा सा रुकी हूँ कि रेनकोट पहन लूँगी करके। और एकदम बढ़िया सा मतलब ठंड तो नहीं हो रही है लेकिन मस्त सा वेदर हो चुका है पहाड़ों का। और अब तो बरसात के दिन है तो वाजिब है कि हर दिन बारिश ही होगी। तो फिलहाल चलते हैं हम आगे और ऑफिस की तरफ और देखते हैं फिर दिन भर के ब्लॉग में क्या होगा। और वो तो कुछ नहीं पता, बनाते बनाते क्या बन जाए कुछ नहीं पता होता है। तो फिर चलते हैं ऑफिस की तरफ और मिलेंगे हम आपको वहीं। और रास्ते में शायद मैं शूट नहीं कर पाऊंगी, बारिश हो रही है ना, तो फिर मैं ऐसे कर नहीं पाऊंगी। तो मिलते हैं फिर आपको ऑफिस में। और दोस्तों, जो सामने वाली पहाड़ी है ना, पूरे फॉग से नीचे तक ढक चुकी है। मतलब बहुत सुंदर सा नज़ारा हो रहा है आजकल पहाड़ों का, देखने लायक, क्योंकि हर जगह ग्रीनरी ही ग्रीनरी हो रखी है। और ये देखिए, पूरे ऐसा लग रहा है कि बादल मानो नीचे आ गए हों। और यहाँ पे है नेचर साउंड और इस वाली झाड़ी पे बहुत सुंदर सी छोटी छोटी चिड़िया आ रखी हैं। ये देखना आप, बहुत छोटी हैं, दिख भी नहीं रही है, शायद कैमरे में दिखेंगी या नहीं दिखेंगी। ये बहुत सुंदर है, बहुत ज्यादा। और अपने कैंपस के अंदर पहुंच चुकी हूं और ले लिया है हेलमेट और कुछ ज़रूरी रजिस्टर वगैरह हैं जो मुझे आज कंप्लीट करने हैं। तो फिर चलते हैं ऑफिस के अंदर। और बारिश के बाद रास्ते भी थोड़ा सा फिसलन वाले हुए हैं क्योंकि अब इनमें काई जमनी शुरू हो गई है। चुकी है धूप और हम जा रहे हैं लंच करने के लिए। और कल से मेरी तबीयत भी खराब हो रही है, मतलब खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा। तो लंच करके आते हैं। पूरी फैल गई है दाल तो। अब माँ का दूध तो खैर ये बड़ा होने तक पीता ही रहेगा। मैं पहुंच चुकी हूँ घर। और आज तो इतना ज़्यादा काम था और उसके साथ ही ना मैं मतलब बीमार हो गई, तबीयत ठीक नहीं है, तो मुझे बहुत ज़्यादा खांसी हो गई। और खांसी भी इसलिए कि आजकल क्या हो रहा है, बारिश हो जा रही है, बारिश में ठंडा गर्म ऐसे,
तो बहुत ज़्यादा खांसी थी और आज मैंने वैसे ही काम किया। और फिलहाल मैं पहुंची हूँ घर और बारिश भी हो रही थी। सुबह जाते वक्त भी थोड़ी सी बारिश थी और अभी आते आते भी थोड़ा बारिश हो रही थी। तो फिलहाल तो मैंने घर पहुंच के बना ली है अपने चाय। और ये चाय बनाई है मैंने अदरक और इस पर थोड़ा सा तुलसी वगैरह भी डाला है। तो अब पी लेती हूँ चाय में और उसके बाद देखते हैं और क्या कर रहे हैं घर में। और अभी तो आज मैं कहीं नहीं जाऊंगी क्योंकि ऑलरेडी आज मैं ऑफिस से थोड़ा लेट आई। तो लेट आने के बाद सबसे पहले चाय और उसके बाद फिर और काम देखते हैं। काम तो क्या है, मतलब ऐसा मन कर रहा है रेस्ट करने का। एक तो मतलब थोड़ा सा खांसी ने परेशान कर दिया, बहुत ज़्यादा खांसी। और जो मेरी खांसी है ना वो बहुत ही जेनेटिक है। वो ठीक भी तभी होगी, बिना दवा के ठीक होती है मेरी खांसी। और कितना ही दवा खा लूं तो कोई असर नहीं करता है। तो मैं चाय पी लेती हूँ और फिर मिलती हूँ आपसे। और यहाँ पे कर रही है प्राची काम, तो देखते हैं क्या कर रही है। हेलो प्राचू, हो गया होमवर्क? नहीं, ये क्या बना रखा है? ये मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रोजेक्ट है क्या ये? नहीं, राइट अप लिखना था। अच्छा, तो ये है प्राची की राइटिंग। करो करो। कितना बच गया अभी? 2 पेज और है। अच्छा, आज भी था एग्जाम? हाँ। हो गया? हाँ। कैसा हुआ? अच्छा। कुछ खाया? क्या? दाल रोटी। उस वाली पहाड़ी से बारिश आ रही पर यहाँ नहीं आ रही है। मतलब पहाड़ में ऐसे होता है ना, उस तरफ ज्यादा बारिश है और इस तरफ कम है। और आज मेरे को मतलब ना कुछ मन नहीं हो रहा भाई। ऐसा मन कर रहा है कि मैं सो ही जाऊं। इतने गले में दर्द हो गई मेरी पसलियों में। लेकिन खाना बनाने के लिए उठना पड़ेगा मेरे को, मतलब कि नहीं सोना पड़ेगा। ठीक है, करो फिर मैं कपड़े उठा के ला रही हूँ। ठीक है। और आजकल पहाड़ों में मतलब कपड़े सुखाने की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो इसलिए मैंने एक जुगाड़ बैठा रखा है। ऊपर एक ऐसे मतलब कि कुछ ढकने वाला है ना, जैसे कुछ पहाड़ में लकड़ियाँ वगैरह ढकते हैं। तो इसके अंदर अभी खाली है, तो यहाँ पे मैंने पूरा पाइप डाल के वहाँ तक कपड़े डाल दिए। तो यहाँ पे मेरे कपड़े सूख जाएंगे। पहाड़ में एक ही दिक्कत होती है, फिर मतलब धूप नहीं आती है तो फिर कपड़ों में बदबू आने लगती है। तो यहाँ पे एक अच्छा है, ये हवा से सूख जाएंगे। क्योंकि ये कल रात भर भीगे हैं, मैंने कल ही धो दिए थे। तो पूरी रात बारिश में भीगे हैं। तो अभी मेरे को ये आइडिया है और मैंने यहाँ सुबह डाल दिए थे, तो मेरे आने तक थोड़ा सूखे हैं। पर ऊपर से टीन है तो मतलब नीचे पानी नहीं आएगा, तो आराम से सूख जाएंगे। तो अपने आप सूखते हैं। अब चलते हैं नीचे। और हमारे यहाँ बारिश नहीं हो रही है, लेकिन उस वाली वैली से देखना, वहाँ तक इतनी ज़बरदस्त बारिश हुई है। पर हल्के हल्के छींटे यहाँ भी आ रहे हैं, हल्के से, ज़्यादा तो नहीं। पर पता नहीं होएगी कि नहीं होएगी इधर। लेकिन वहाँ ज़बरदस्त बारिश हो रही है मुक्तेश्वर वाली पहाड़ी में। ये देखिए मेरे बैक साइड वाली पहाड़ी से कितनी बारिश आ रही है। पर ये सामने रहा मेरा गांव, तो यहाँ पे नहीं हो रही है बारिश। तो पहाड़ों में यही होता है कि बरसात के टाइम पे कभी उस तरफ बारिश होती है। तो यहाँ तो फिलहाल नहीं आई है, क्या पता वहाँ से यहाँ तक आ जाए। तो कपड़े भी मैंने उठा लिए हैं और थोड़ा बहुत जो घर का काम था वो कर लिया है। पर और बहुत अच्छी हवा चल रही है अभी तो, ठंडी ठंडी। तो ये इतना सुंदर लग रहा है। अभी बरसात के बाद सारे खेत हरे भरे हो गए, तो हर जगह बिल्कुल हरा भरा नज़र आ रहा है। और खांसी हो गई मेरे को, मतलब तबीयत खराब हो गई। और हमारे घर से कुछ इस तरीके का नज़ारा दिखता है। सामने गांव और उधर पहाड़ियाँ। अभी तो वहाँ बारिश शुरू हो रही है, वरना बिल्कुल क्लियर दिखता है। ऊपर मुक्तेश्वर का मंदिर। तो अभी आ रखी हूँ ऊपर मैं अपने छत में। तो आज के ब्लॉग को ना यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि मेरी तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं क्या शूट करूँ। तो आज के ब्लॉग में इतना ही, दिन भर काम में व्यस्त थी। तो अगला ब्लॉग कुछ और नया होगा, तो कोशिश करूँगी कि कुछ अच्छा हो। तो आज के ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप कि आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर हाँ तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलेंगे दोस्तों आपको एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।